क्या तुम में पहले सी बात नहीं। मैंने कहा इंसान हूँ कोई साइंस की इजाद नहीं। अरे वाह। उसने कहा अब भी किसी की आंखों में डूब जाते हो। हाय हाय। मैंने कहा आंखें हैं कोई पानी का तालाब नहीं। उसने कहा क्यों मुझे इतना टूट कर चाहा। मैंने कहा दिमाग से खाली था और कोई बात नहीं। उसने कहा क्या मैं बेवफा हूँ। मैंने कहा तू इतनी धोखेबाज है जिसका कोई हिसाब नहीं। उसने कहा भूल जा मुझे। मैंने कहा तू है कौन सी वाली मुझे तो ये भी याद नहीं।